ये इंडिया का सबसे सस्ता 5G स्मार्टफोन है जो बस 9,999 रुपए में मिलता है। इसे आप इसी वक्त जीत सकते हो क्योंकि इसमें स्नैपड्रैगन 4 Gen 2 प्रोसेसर लगा है, जिसकी वजह से 10,000 के अंदर अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हो। इस फोन का 4 लाख से ज्यादा ON2 स्कोर आया है। बट सबसे अच्छा मुझे पोको M6 Pro का प्रीमियम बैक ग्लास लगा, तो दिखने में काफी प्रीमियम और स्टाइलिश लुक देता है। इसके 515 इंच ब्राइटनेस की वजह से कड़ी धूप में भी डिस्प्ले कड़क दिखता है। आप आराम से मूवीज या टीवी शोज देखो, उसके लिए 6.79 इंच का फुल HD प्लस 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले दिया है। 50 मेगापिक्सल के मेन कैमरे की वजह से आप अच्छी खासी शार्प और